हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम के बारे में, जो हम वोगल्स अप्रोक्सीमेशन मेथड से सॉल्व करेंगे। यहाँ पे आपको ट्रांसपोर्टेशन मैट्रिक्स दिख रहा है, दिया हुआ है, और यहाँ पे ए बी सी हमारे सप्लायर्स और डी ई हमारे कस्टमर्स हैं। तो चलिए प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें हर कॉलम और हर रो के लिए वैल्यू फाइंड करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल इस रो के बारे में बात करते हैं। तो इस वाले रो में हमें सबसे दो मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है। तो दो मिनिमम वैल्यू है हमारी 1 और 4। तो उसका डिफरेंस हमें यहाँ लिखना है। तो उसका डिफरेंस क्या आएगा? तो 1 या और 4 का डिफरेंस आएगा 3। फिर दूसरी वाली रो के बारे में, तो यहाँ पे दो मिनिमम वैल्यू है 3 और 3, तो इसका डिफरेंस आएगा 0। इस वाली रो का डिफरेंस 2 और 6 का डिफरेंस आएगा 4, क्योंकि 2 और 6 है वो मिनिमम है इस वाली रो में। ठीक है, ये 3 आ गए। अब कॉलम के बारे में बात करते हैं। तो कॉलम में दो मिनिमम है 4 और 3, तो इसका आएगा 1। यहाँ पे है 2 और 4, यानी 2, और यहाँ पे दो मिनिमम वैल्यू है 1 और 3, तो इसका डिफरेंस आएगा, इसका भी आएगा 2। तो यहाँ पे जो मैक्सिमम डिफरेंस आया है वो वाली ये वाली रो है। तो इस वाली रो में मिनिमम वैल्यू को फाइंड करना है, जो 2 है। फिर से दोहराता हूँ, जो मैक्सिमम डिफरेंस आया है वो है हमारा 4, जो रो वाली। तो इस रो में जो मिनिमम वैल्यू है वो 2 है। सो सबसे पहले इसको सप्लाई देना है। तो यहाँ पे देंगे हम 40, क्योंकि वो हमारी मिनिमम वैल्यू है। यहाँ पे है 40, यहाँ पे 70, मिनिमम वैल्यू है 40, तो हम 40 देंगे उसे। यहाँ पे बचेगा 0, यहाँ पे बचेगा 30। ठीक है, तो अब हम ये वाली कॉलम में असाइन और अलोकेशन नहीं दे सकते, क्योंकि ये 0 हो गई है। सो हम फिर से फाइंड करेंगे नया वाला। ये वाला नहीं चलेगा, ये वाला। ठीक है, तो यहाँ पे इस वाली रो के लिए ये वाली रो कंसीडर नहीं करनी, क्योंकि उसमें 0 हो गया। सॉरी, ये वाली कॉलम कंसीडर नहीं करनी, क्योंकि उसकी डिमांड 0 हो गई है। ठीक है, तो ये वाली रो में इस वाली रो के लिए मिनिमम वैल्यू है 1 और 4, उसका डिफरेंस आएगा 3। फिर इस वाली रो में 3 और 3, उसका डिफरेंस आएगा 0, और इस वाली रो में आएगा डिफरेंस 2। अब हम कॉलम के बारे में बात करें, तो इस कॉलम में आएगा डिफरेंस 1, इस कॉलम में तो वो 0 ही हो गया है। इस कॉलम में आएगा 2। तो यहाँ पे जो ये रो है उसमें मैक्सिमम वैल्यू है 3, यानी कि इस सब डिफरेंस में मैक्सिमम डिफरेंस है 3 का, जो रो है। ठीक है, तो इस वाले 3 की रो में जो मिनिमम वैल्यू है वो है 1, तो इसको हम अलॉट करेंगे। तो ये 40 है और ये 60 है, तो मिनिमम कौन सा है? 40, तो हम यहाँ लिखेंगे 40। यहाँ पे बचेगा 0, यहाँ पे बचेगा 20। ठीक है, तो हम आगे बढ़ते हैं यहाँ से। फिर से हमें ये वाली कंसीडर नहीं करनी है, क्योंकि इसमें 0 आ गई है। तो फिर से हमें फाइंड करना पड़ेगा। तो यहाँ हम फाइंड करेंगे इस वाली रो के लिए। तो यहाँ आएगा 0, यहाँ पे आएगा 2,
यहाँ पे आएगा पहले की तरह 1 और यहाँ पे आएगा 5। यहाँ पे सबसे ज़्यादा डिफरेंस है ये 5 वाले में, और इस पर 5 वाले कॉलम में सबसे मिनिमम वैल्यू है 3। 3 को लोड करेंगे हम। यहाँ पे सप्लाई है 60, डिमांड है 20, मिनिमम वैल्यू है 20। यहाँ पे हम देंगे इसे 20। ठीक है, यहाँ पे वैल्यू आएगी 40, यहाँ पे 0। इस वाली कॉलम को हम अब कंसिडर नहीं कर सकते। अब हमारे पास बची है ये वाली कॉलम, ये वाली और ये वाली। तो फिर से फाइंड आउट करेंगे, तो इसका जो डिफरेंस आएगा वो 3 ही होगा, क्योंकि एक ही रो में है। पहले कैंसिल करते हैं। इस वाली रो की जो बात करते हैं उसमें आएगा 6, इसको कैंसिल कर देते हैं। इसका मैं ऊपर लिखता हूँ। तो इस वाली कॉलम में डिफरेंस आएगा वो 1 आएगा, और इस वाली 2 कॉलम 0 0 है। ठीक है, तो मैक्सिमम डिफरेंस है इस वाली रो में। तो इस वाली रो में जो मिनिमम वैल्यू है वो है 6। 6 को हम असाइन करेंगे, तो मिनिमम असाइन करेंगे। ये वाला 30 है, ये वाला 70 है, तो 30 अलॉट करेंगे। 30 अलॉट कर दिया। यहाँ बचेगा 0, यहाँ बचेगा 40। ठीक है, तो अब ये वाली रो को हम आगे कंसिडर नहीं कर सकते हैं, तो हम आगे चलते हैं। तो अब हमारे पास बची यही वाली रो है और एक ही एलिमेंट बचा है, तो हम इसे अलॉट कर देते हैं। तो यहाँ पे आएगा 40। ठीक है, तो अब हमने सारा अलोकेशन दे दिया है। हम यहाँ पे टोटल वैल्यू फाइंड करेंगे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट। तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कितनी आएगी, तो टोटल कॉस्ट इज इक्वल टू हमारे पास आएगी 3 × 40 120 प्लस 6 × 30 180 प्लस 2 × 40 इज इक्वल टू 80 प्लस 1 × 40 इज इक्वल टू 40 प्लस 3 × 20 इज इक्वल टू 60। तो हमारे पास टोटल कॉस्ट आएगा वो आएगा 480। Thank you for watching.